हेलो बच्चों, ये देखो बच्चों। अरे ये इतने सारे ट्रैक्टर इस चट्टान पर क्या कर रहे हैं? वो नो नो नो, देखो बच्चों, इतनी बड़ी चट्टान पर ये देखो। ओ वाह बच्चों, देखो ना, इतने ऊपर क्या कर रहे हैं? अरे तुम किसने चढ़ा दिए इतनी ऊपर? देखो बच्चों, इतनी ऊपर कौन चढ़ाता है ट्रैक्टरों को? ये देखो। अरे बच्चों, चलो इनकी ट्रॉलियां देखो कितने नीचे पर रखी हुई हैं यहाँ पर। ये देखो, एक काम करते हैं बच्चों, इन सभी ट्रॉलियों को इन ट्रैक्टरों में जोड़ के इनको यहाँ से भेजते हैं बच्चों। चलो जल्दी भेजते हैं। पहले किसकी बारी है? इस वाले लाल वाले ट्रैक्टर की। चलो ट्रैक्टर, तुम्हारी ट्रॉली को हम यहाँ से उठाकर जोड़ते हैं। वाह, बहुत बढ़िया, इसकी ट्रॉली को तो हमने जोड़ दिया बच्चों। अरे यहाँ तो फावला भी पड़ा हुआ है बच्चों। एक काम करते हैं, यहीं से मिट्टी भी भर देते हैं बच्चों इसमें। ये देखो, मिट्टी को भर के भेज देते हैं बच्चों यहाँ से। वाह, बहुत बढ़िया बच्चों, मिट्टी को भी भर के भेज देंगे यहाँ से। बहुत बढ़िया। देखो ना बच्चों, कितनी सुंदर सुंदर हवा चल रही है। बहुत बढ़िया। चलो जाओ ट्रैक्टर, तुम जाओ, जल्दी से लेकर जाओ। बहुत बढ़िया बच्चों, एक ट्रैक्टर तो यहाँ से चला गया। अब देखो, इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। चलो ट्रैक्टर, तुम्हारे में भी ट्रॉली जोड़ते हैं हम। ये देखो, वाह, इस ट्रैक्टर में भी ट्रॉली को जोड़ दिया। और देखो बच्चों, इसमें भी हम मिट्टी भरते हैं। जल्दी से मिट्टी भरना होगा हमको इसमें भी। ये देखो, यहाँ बहुत सारी मिट्टी है, यहीं से भरते हैं बच्चों। चलो ट्रैक्टर, आगे चलो थोड़ा सा। बहुत बढ़िया। वाह, यहाँ से भरते हैं बच्चों, यहाँ पर बहुत सारी मिट्टी है। ये देखो, वाह। चलो ट्रैक्टर, जाओ लेकर के, आप तुम भी जाओ, जल्दी से अपने ट्रैक्टर को लेकर जाओ। बहुत बढ़िया बच्चों, दूसरा वाला ट्रैक्टर भी चला गया। अब किसकी बारी है? अरे वाह, अब तुम्हारी बारी है। चलो तुम भी चलो जल्दी से। बहुत बढ़िया, तुम्हारी भी ट्रॉली को हम जोड़ देते हैं। वाह, इस ट्रॉली को भी बच्चों हमने जोड़ दिया। और चलो फावले की मदद से बच्चों, इसमें भी हम मिट्टी भर देंगे। बहुत बढ़िया। ये देखो, धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे बच्चों। हवा चल रही है, ये देखो मिट्टी उड़ रही है। वाह, और भरते हैं। बहुत बढ़िया। वाह, और बढ़ते जाएंगे बच्चों। बहुत बढ़िया। चलो चलो, जाओ तुम लेकर के जाओ अपने ट्रैक्टर को, जाओ यहाँ से। बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, एक और ट्रैक्टर चला गया। अरे देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर तो झाड़ियों में फंस रहा है यहाँ पर। चलो अब हम इस वाले ट्रैक्टर को भी निकालते हैं झाड़ियों में से बाहर की तरफ। चलो चलो। बहुत बढ़िया बच्चों, झाड़ियों में से इसको भी हमने निकाल दिया। अब चलो इसकी ट्रॉली को जोड़ते हैं। वाह, चलो बच्चों, इसकी ट्रॉली तो हमने जोड़ दिया। अब इसमें भी हम मिट्टी भर देते हैं। वाह, इसमें भी हमने मिट्टी को बच्चों भर दिया, धीरे धीरे। बहुत बढ़िया। चलो चलो, तुम लेकर जाओ, तुम भी जाओ जाओ। बहुत बढ़िया। वाह, देखो बच्चों, सभी ट्रैक्टर यहाँ से चले गए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।